नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रावत चौधरी आप सभी का मेरे YouTube चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में। दोस्तों, एक ऐसी बीमारी जो सुनने में बहुत कॉमन लगती है और आपको आसपास भी मतलब इसके बहुत ज्यादा घरों में और हर जगह कॉमन पेशेंट्स देखने को मिलेंगे। बहुत ही आम बीमारी एलर्जिक राइनाइटिस। एलर्जिक राइनाइटिस यानी एलर्जी से होने वाला राइनाइटिस। और राइनाइटिस मतलब एक तरह का जुकाम जिसमें आपको नाक से छींके आएगी, नाक से पानी आएगा, उसको हम राइनाइटिस कहते हैं। तो किसी भी प्रकार की एलर्जी से होने वाला अगर आपको जुकाम है तो उसको हम एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग एलर्जिक राइनाइटिस के सिम्टम्स यानी लक्षणों के बारे में बात करेंगे। उसका क्या कारण होता है कि एलर्जिक राइनाइटिस आपको क्यों हो सकता है, उसके बारे में बात करने वाले। और लास्ट में हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से होम्योपैथिक मेडिसिन से, होम्योपैथिक ट्रीटमेंट से आप इस बीमारी को हमेशा के लिए परमानेंटली ठीक कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, आप जानते हैं कि जो एलर्जिक राइनाइटिस या जिनको एलर्जिक जुकाम होता है, इसका रूटीन के अंदर बहुत अच्छा ट्रीटमेंट नहीं देखने को मिलता। और कई लोग इसके लिए जो मेडिसिन है, कोई तरह की टैबलेट्स वगैरह लाइफ लॉन्ग खाते रहते हैं, लेकिन वो उस बीमारी का ट्रीटमेंट नहीं हुआ। बस आपको जुकाम हो रहा है, गोली ले लीजिए, आप जो है 24 से 48 घंटे के लिए ठीक रहते हैं, अगले दिन फिर टैबलेट लीजिए। और कई लोगों के लिए लंबा लाइफ टाइम सा प्रोसेस बन जाता है। कई बार लोग 10 साल 20 साल तक इस तरह से जो है टैबलेट्स खाते रहते हैं, लेकिन बीमारी ठीक नहीं होती। दोस्तों, होम्योपैथी से इसको ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग शॉर्ट में समझने की कोशिश करते हैं क्या सिम्टम्स या क्या लक्षण है जो आपको एलर्जिक राइनाइटिस में देखने को मिलेंगे। देखिए, एलर्जिक राइनाइटिस हमने बात की तो नाक से रिलेटेड और आपको मतलब एक तरह से जुकाम कैसे इसमें आपको सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसको हम हिंदी में एलर्जिक जुकाम कहते हैं। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा स्नीजिंग या छींके आना। तो इसके अंदर क्या होता है कि जो एलर्जिक राइनाइटिस का जो पेशेंट होता है उसको स्नीजिंग या छींके जो है काफी ज्यादा आती रहती है। रूटीन में ऐसे कभी कभार किसी को भी छींक आ सकती है, लेकिन जो एलर्जिक राइनाइटिस का पेशेंट है उसके साथ दोस्तों एक तरह का रूटीन ही बन जाता है कि कई बार वो मान लीजिए मॉर्निंग में बिस्तर से उठा है, उसको स्नीजिंग शुरू हो जाएगा। कुछ लोगों को 2-4 छींक आएगी, कई लोगों को दिन भर छींकें आती ही रहती है। तो मतलब छींक जो है या स्नीजिंग है वो काफी ज्यादा इसमें देखने को मिलती है। और ये आपको कुछ छींकें 2, 4, 5 छींक से लेगी और कई लोगों के लिए बहुत ज्यादा मतलब जो है लगातार छींक आने का भी इस तरह का सिम्टम देखने को मिल सकता है। दोस्तों, नेक्स्ट इसके अंदर सिम्टम देखने को मिलता है कि आपको स्नीजिंग और इन सब के साथ में आपकी नाक और आंख से, जुकाम के क्या होता है नाक और आंख से पानी आता है, तो आपको नाक और आंख से लगेगा कि लगातार पानी गिर रहा है। और कई लोगों को जो है लगातार ऐसा रहता है कि नाक से लगातार पानी आता रहता है और उसको इस तरह से मतलब सुड़ सुड़ करके और ऊपर जो है उसको नाक के पानी को खींचते रहते हैं। कई बार उनको इस तरह की धीरे धीरे फिर मैंने देखा कि कई लोगों को हैबिट भी पड़ जाती है कि वो लगातार जो है कुछ नहीं है तो भी नाक को जो है बैठे बैठे ऊपर खींचते रहते हैं। इस तरह की हैबिट पर उनको पड़ जाती है। दोस्तों, एलर्जिक राइनाइटिस में आपको ये भी होगा कि जब नाक से पानी आ रहा है, आंख से पानी आ रहा है, तो आपको थोड़ा इचिंग होगी, खुजली सी होगी और उसी के साथ में आपकी नाक और जो आंखें वगैरह है वो आपकी रेडनेस देखने को मिलेगी, यानी वो धीरे धीरे कई बार लाल भी हो जाएगी। दोस्तों, इसके अंदर ये भी होगा कि जब लगातार नाक से पानी आएगा तो कई बार ये भी देखने को मिलता है कि आपका जो नाक है वो बिल्कुल बंद हो गया है। और कई बार आपको दिन में या कई बार नाइट में सोते समय भी जो है आपको यानी ब्रीथिंग जो है सांस लेने में तकलीफ हो रही है। नाक से आप देखेंगे सांस नहीं आ रहा है और आप मुंह खोल के और सांस लेने लगते हो। दोस्तों, काफी केसेस के अंदर जब ये सारे सिम्टम्स होते हैं तो आपको गले यानी थ्रोट के अंदर भी थोड़ा कंजेशन, डिस्कम्फर्ट, टिंगलिंग सा महसूस होने लगता है। कई बार आपको गले में खराश महसूस होता है। कई बार आपको ऐसे लगता है वहां पोस्ट नेजल ड्रॉपिंग जिसको हम कह देते हैं, यानी जैसे नाक से गले के अंदर जो है पानी गिर रहा है, इस तरह का सिम्टम्स भी देखने को मिलता है। और काफी लोगों के अंदर दोस्तों लंबे समय तक जब एलर्जिक जुकाम रहता है तो उसके कारण लॉस ऑफ स्मेल भी देखने को मिलता है, यानी धीरे धीरे वो कहते हैं कि हमें जो स्मेल आनी बंद सी हो गई है। तो ये जो है सिम्टम्स है, लक्षण है जो कि एलर्जिक राइनाइटिस के अंदर काफी कॉमन देखने को मिलते हैं। दोस्तों, अभी हम इसके कारण की बात करें। देखिए, ऐसा क्यों होता है, जैसे हमने बात की क्यों होने का कारण कि ये एलर्जिक होता है, यानी हमारी बॉडी जो है, हमारी बॉडी हर आदमी की अलग अलग बॉडी है, उसका अपना एक इम्यून सिस्टम होता है। लेकिन दोस्तों, कुछ लोगों की बॉडी थोड़ा हाइपर सेंसिटिव हो जाती है, एलर्जिक हो जाती है। हमारे आसपास के अंदर एटमॉस्फेयर के अंदर मतलब कुछ ऐसे पार्टिकल्स होते हैं, कुछ ऐसे डस्ट पार्टिकल्स हो सकते हैं, कुछ एलर्जेंस, कुछ फॉरेन बॉडीज वगैरह। जैसे ही मतलब आपके नॉर्मल कोई आदमी होगा तो उसकी बॉडी उसको रिएक्ट नहीं करेगी, लेकिन जो एलर्जिक राइनाइटिस का पेशेंट है वो इन चीजों से, इन एलर्जन से जो है कि मतलब उसकी बॉडी रिएक्ट करने लगती है, वो एलर्जिक हो जाता है। तो जैसे ही वो इनहेल करता है, मतलब इनके नाक के में, सांस में या ये कोई भी तरह के इस तरह के पार्टिकल्स एलर्जन जैसे ही उसकी बॉडी में इंटरनल होते हैं, मतलब नाक से इनहेल हुए, तो उसकी बॉडी रिएक्ट करेगी, एलर्जिक होगी और उसमें इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। दोस्तों, कॉमन हम बात करें किस कैसे कैसे इसमें जो है थोड़ा सा केसेस देखने को मिलते हैं मतलब एलर्जन से, तो देखिए वो लोग काफी कॉमन देखने को मिलेगा जिनमें पहली बात तो सीजनल चेंज से काफी ज्यादा लोग देखने को मिलते हैं। यानी जैसे मान लीजिए जैसे ही थोड़ा सीजन
चेंज होता है, आप जो है गर्मी के मौसम से बारिश का मौसम आया, बारिश से जो सर्दी का मौसम आया, तो इस तरह के बाद में जो सीजनल चेंजेस होते हैं उसके कारण भी बहुत से लोगों के अंदर जो है एलर्जी के ऐसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। कई लोगों के अंदर ये थ्रू आउट ईयर ही बना रहता है, पूरे साल ही मतलब उनको इस तरह से जुकाम बना रहता है। दोस्तों काफी लोगों के अंदर ये भी होता है कि मान लीजिए आप ठंडी जगह बैठे हैं, आप अपने रूम के अंदर एसी या कूलर बैठे हैं या अपनी कार के अंदर बैठे हैं, मतलब आप ठंडी जगह से थोड़ा सा गर्म जगह जाएंगे या बाहर कोई गर्म जगह वहां से आप ठंडी जाएंगे, तो ये जो चेंज ऑफ टेम्परेचर होता है, कई बार आपके वेदर या क्लाइमेट में जो चेंज ऑफ टेम्परेचर होता है उसके कारण भी आपको एलर्जिक जुकाम हो सकता है। दोस्तों इसी तरह से कई लोग जो है कई तरह की स्मेल से सेंसिटिव होते हैं। मान लीजिए आप किचन में काम कर रहे हैं या आप किचन में गए तो वहां की कोई तरह की स्मेल आ गई, कोई खाने पीने की चीज आ गई, कोई फूड आइटम की आपको स्मेल आ गई, उससे आप सेंसिटिव हो सकते हैं। इसी तरह से मान लीजिए आप मार्केट गए हुए, वहां कई तरह की हो सकता है आपको रोड पे कोई तरह की स्मेल आ जाए या मार्केट में कोई दूसरी तरह की आपको स्मेल आ जाए, उससे आप सेंसिटिव हो सकते हैं। कई बार कोई दूसरी तरह की स्मेल, जैसे कई लोग परफ्यूम्स, डीओ, स्प्रेज वगैरह यूज करते हैं, मान लीजिए आपके घर में पेंट हो रहा है, तो इस तरह की जो स्मेल होती है इससे भी जो है एज ए एलर्जन आपके लिए बॉडी आपकी वर्क कर सकती है और उसको आपकी बॉडी जो है रिएक्ट करेगी, मतलब एलर्जिक होगी और उसके कारण भी आपको एलर्जिक राइनाइटिस या जुकाम हो सकता है। दोस्तों काफी केसेस के अंदर धूल, डस्ट जो है ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। तो कोई भी तरह के जो डस्ट पार्टिकल से आपका एक्सपोजर है, स्मोक, धुआं है, उससे आपका एक्सपोजर है। कई बार कोई तरह के जो पोलन्स है या काफी लोग ऐसे होते हैं जो पेट एनिमल्स अगर आपने घर में पाल रखे हैं उसके कारण हो सकता है। कोई तरह के पंख से आपको स्मेल हो सकती है। कई बार कुछ लोगों को नए कपड़ा होता है उससे भी स्मेल होने लगती है। तो इस तरह से मतलब जो है कि हर आदमी के लिए कुछ अलग ही चीज जो है आप कह सकते हैं उससे उसकी बॉडी रिएक्ट कर सकती है, एलर्जिक हो सकती है और उसको एलर्जिक राइनाइटिस या एलर्जिक जुकाम हो सकता है। दोस्तों कुछ दूसरे कारणों की भी हम बात करें तो ये भी देखा गया कि वो लोग जिनकी फैमिली हिस्ट्री के अंदर एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम है, मान लीजिए आपकी मम्मी को रहा है या आपके पापा को ये एलर्जिक जुकाम रहा है या और किसी को फैमिली ट्री के अंदर रहा है, तो जेनेटिकली भी मतलब कई बार ऐसे केसेस देखने को मिल सकते हैं। कई बार दोस्तों कुछ मेडिकल कंडीशन हो सकती है, मान लीजिए किसी को डीएनएस है जिसको हम कहते हैं डेविटेड नेसल सेप्टम, आपकी नाक की हड्डी मतलब कई बार कहते हैं तो टेढ़ी हो गई है, बीच के अंदर से डीएनएस डेविएटेड है, तो उसके कारण भी हो सकता है। कई बार आपको नेजल पॉलिप्स यानी नाक के अंदर आपके जो मांस वगैरह बढ़ गए उसके कारण भी जो है आपको एलर्जिक राइनाइटिस के सिम्टम्स आ सकते हैं। दोस्तों ये हमने इसके कारण थे वो समझने की कोशिश की और हो सकता है इंडिविजुअल केस के अंदर कुछ और भी अलग कारण जो है पेशेंट में देखने को मिले। अब हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें। देखिए ट्रीटमेंट की जब हम बात करते हैं तो आप लोग जानते हैं कि एलर्जिक राइनाइटिस के अंदर रूटीन के अंदर बहुत अच्छा ट्रीटमेंट नहीं देखने को मिलता है, क्योंकि बॉडी की टेंडेंसी हो जाती है वो एलर्जी रिएक्ट करने लगती है और अक्सर इसके लिए कुछ टेबलेट्स दे दी जाती है जिसको यूजुअली लाइफ लॉन्ग ही खाने का सा सिस्टम रहता है लोगों के लिए। लेकिन दोस्तों अच्छी बात ये है, आप लोग जानते हैं कि होम्योपैथी के अंदर बहुत ही अच्छी अच्छी मेडिसिन आती है और बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है जो आप अपने प्रॉपर अगर डॉक्टर के गाइडेंस में जाके डिस्कस करते हैं इन चेंबर, उनसे प्रॉपर्ली अगर आप ट्रीटमेंट लेते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। दोस्तों मेडिसिन की अक्सर बात होने लगती है लास्ट में, तो जैसा मैं हमेशा कहता हूँ मेडिसिन डिपेंड करती है पर्सन टू पर्सन, केस टू केस, आपके केस में क्या सिम्टम्स आ रहे हैं, आपकी क्या हिस्ट्री रही है, कोई मेडिकल कंडीशन है या आप पर्टिकुलरली कौन सी चीजों से आपकी बॉडी एलर्जिक हो रही है, उसके अकॉर्डिंगली अगर आप अपने डॉक्टर साहब के चैम्बर में जाकर ट्रीटमेंट लेंगे तो डेफिनेटली वो आपके लिए बेस्ट ट्रीटमेंट वर्क करेगा। और होम्योपैथी के अंदर आप जानते हैं कि एक ही बीमारी के लिए बहुत सी मेडिसिन होती है, मतलब एक ही सिम्टम्स के लिए काफी सारी मेडिसिन होती है, आपके डॉक्टर उनसे जो है आपके लिए मेडिसिन सिलेक्ट करते हैं। लेकिन इसी तरह से एक ही मेडिसिन है वो भी बहुत सी बीमारियों में काम आती है एज पर सिम्टम्स एंड एवरीथिंग। तो उसके अकॉर्डिंगली मेरे कहने का इतना सा मतलब है कि बेस्ट ट्रीटमेंट वही होगा कि आप अपने डॉक्टर साहब से मिलें, पर्सनली जाके मिलें, उनसे प्रॉपर्ली डिस्कस करें, आपसे जो क्वेश्चन करते हैं उनका आप एग्जैक्ट रिप्लाई करें और ट्रीटमेंट लें तो आपको बेस्ट फायदा होगा। लेकिन दोस्तों काफी लोग जो है लास्ट के अंदर जरूर पूछने लगते हैं कि सर कौन सी मेडिसिन लें, क्या करें, कौन सी बेस्ट मेडिसिन होती है। तो आपके नॉलेज के लिए जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन सी बेस्ट मेडिसिन है जो रूटीन के अंदर ज्यादातर केस में अच्छे रिजल्ट देती है। दोस्तों रूटीन में देखा गया कि एलर्जिक राइनाइटिस की आर्सेनिक एल्बम एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और रूटीन में इसको 30 पोटेंसी में सुबह शाम दिया जा सकता है। एज पर सीवीटी दिन में 3 बार भी दिया जा सकता है। दोस्तों नेक्स्ट हम मेडिसिन की बात करें, बहुत कॉमनली यूज होने वाली एज पर सिम्टम्स वगैरह जैसे मैंने बताया वो डिपेंड करता है, तो एलियम सीफा एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और इसको भी 30 पोटेंसी में दिन में 2 से 3 बार यूज किया जा सकता है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो सबाडिला एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और उसको भी 30 पोटेंसी के अंदर दिन में 2 से 3 बार एज पर नीड सीवीटी दिया जा सकता है। और नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो नेट्रम म्यूर या नेट म्यूर भी इसकी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और इसको भी दिन में 2 से 3 बार दिया जा सकता है। दोस्तों इसके साथ कई बार डीप एक्टिंग रेमेडीज आपको देनी होती है, तो उसके लिए जैसे सोराइनम है 1M, वो एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और एज पर डॉक्टर आपके इसके रिपीट कर सकते हैं, आपको 15 डेज टू 1 मंथ में इसकी एक डोज दे सकते
सकते हैं। उसी तरह हिस्टामिनम 1 mg जो एक तरह की एंटी एलर्जिक मेडिसिन है होम्योपैथी के अंदर, उसको भी दिया जा सकता है एज पर नीड। उसकी भी 1 mg पोटेंसी के आपको 15 डेज टू 30 डेज के अंदर एज पर नीड डोज रिपीट की जा सके। दोस्तों ये कुछ मेडिसिन थी जो मैंने आपके साथ डिस्कस की। एज पर केस, एज पर नीड आपके डॉक्टर आपके लिए सिम्टम्स के अकॉर्डिंगली या एज पर आपकी केस टेकिंग कोई दूसरी मेडिसिन भी आपको सजेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के थ्रू जो मैसेज देना चाह रहा हूँ, कॉन्फिडेंस देना चाह रहा हूँ, वो मेरा यह है कि एलर्जिक राइनाइटिस से तो घबराए नहीं, आप इसको होम्योपैथिक ट्रीटमेंट से परमानेंटली ठीक कर सकते हैं। जरूरत है तो बस अपने नजदीक में जाके डॉक्टर से मिले और उनके गाइडेंस में प्रॉपर ट्रीटमेंट ले। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज इस वीडियो के अंदर जो मैंने एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में आपको जानकारी दी आपको पसंद आएगी और आपके लिए लाभकारी साबित होगी। इसी तरह से मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे YouTube चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे मैं जैसे कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू।